हैं जो मुझे मेरी हेल्प कर रही हैं। हाई स्पीड ट्रेन। ओनली हाई स्पीड ट्रेन। यस। इतना बड़ा रेलवे स्टेशन मैं पहली बार देख रहा हूँ यार, इतना जबरदस्त है यार। रेलवे स्टेशन को बिल्कुल एयरपोर्ट जैसा बनाया है। फिर से मेरे साथ हो गया यार, मैं क्या बताऊँ। यहाँ पे संघाई रेलवे स्टेशन पे आ चुके हैं। तो स्लो ट्रेन से सस्ता ट्रेन से जाना होगा। तो ये सिटी के अंदर ट्रेन नंबर 110। टिकट तो ले लिया भाई, पर लफड़ा हो गया भाई। वाला है भाई मेरा कोच, जिसमें भाई चेक हो गया इसके जबरदस्त तरीके वाला भीड़ हो चुका है। काफी लोग खड़े हुए हैं, पर मुझे ये नहीं समझ में आया